डॉक्टर प्लस की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे खांसी के 5 घरेलू उपचार। खांसी का पहला घरेलू उपचार, इसके लिए हमें चाहिए 2 चम्मच शहद, 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस। कैसे करें उपयोग? शहद को नींबू या अदरक के रस में मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिएं। कैसे है लाभदायक? एक मेडिकल रिसर्च के मुताबिक शहद को खांसी के इलाज के लिए एक अच्छा उपाय माना जा सकता है। ये खांसी को ठीक करने वाली दवा से भी अधिक प्रभावी ढंग से काम कर सकता है। वहीं NCBI की वेबसाइट पर प्रकाशित एक वैज्ञानिक अध्ययन में दिया गया है कि शहद के सेवन से कुछ हद तक खांसी कमी हो सकती है। इसके लिए शहद में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और एंटीमाइक्रोबियल गुण सहायक होते हैं। इसमें मौजूद एंटीमाइक्रोबियल गुण संक्रमण फैलाने वाले बैक्टीरिया को दूर करने का काम कर सकता है। इससे इन्फेक्शन से होने वाले अन्य जोखिम से भी बचा जा सकता है। खांसी का दूसरा घरेलू उपचार, इसके लिए हमें चाहिए 3 चम्मच बारीक कटा अदरक, 1 चम्मच सूखा पुदीना, 1 कप शहद और 4 कप पानी। कैसे करें उपयोग? एक बर्तन में पानी लेकर उसमें पीसकर अदरक और पुदीना डालें। फिर पानी को अच्छी तरह से उबाल लें। इसके बाद पानी को ठंडा होने पर इसमें शहद मिलाएं। इस मिश्रण का 1 चम्मच सेवन रोज 2 से 3 बार करें। इस मिक्सचर को किसी अच्छे जार में बंद करके फ्रिज में 2 से 3 हफ्ते के लिए रखा जा सकता है। क्यों है लाभदायक? अदरक को खांसी के लिए प्राकृतिक इलाज माना जाता है। इस संबंध में किए गए एक वैज्ञानिक शोध में पाया गया कि खांसी को रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के उपचार में अदरक के लाभकारी प्रभाव नजर आ सकते हैं। फिलहाल इस पर अभी और शोध की जरूरत है ताकि पता चल सके कि ये किस तरह से फायदेमंद है। लेकिन अगर आप दवाइयाँ खा खा कर परेशान हो चुके हैं तो एक बार ट्राई जरूर कर सकते हैं। खांसी का तीसरा घरेलू उपचार, इसके लिए हमें चाहिए 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच शहद और 1 कप गर्म पानी। कैसे करें उपयोग? गर्म पानी में काली मिर्च पाउडर और शहद मिलाएं। अब कप को 10 से 15 मिनट के लिए ढककर रख दें। फिर इस चाय को रोज 1 से 2 बार पिएं। क्यों है लाभदायक? काली मिर्च को खांसी का घरेलू इलाज के लिए अच्छी हर्बल दवाई माना जा सकता है। इस संबंध में किए गए एक वैज्ञानिक अध्ययन के मुताबिक खांसी की समस्या में सुधार करने के लिए काली मिर्च प्राकृतिक दवा के रूप में काम करती है। इसके अलावा ये सर्दी और गले के रोग में भी सुधार करने का काम कर सकती है। इसके लिए काली मिर्च में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीमाइक्रोबियल गुण फायदेमंद हो सकते हैं। खांसी का चौथा घरेलू उपचार, इसके लिए हमें चाहिए 1 चम्मच हल्दी और 1 गिलास दूध। कैसे करें उपयोग? दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रात को सोने से पहले पिएं। स्वाद के लिए इसमें थोड़ी चीनी या शहद मिला सकते हैं। क्यों है लाभदायक? NCBI की वेबसाइट पर उपलब्ध एक शोध में कहा गया है कि हल्दी में करक्यूमिन पाया जाता है। इस प्रभाव के कारण अगर हल्दी को दूध के साथ लिया जाए तो ये खांसी व श्वास संबंधी रोगों का इलाज कर सकता है। खांसी का 5वां घरेलू उपचार, इसके लिए हमें चाहिए 1 गुड़ का टुकड़ा और आधा प्याज। कैसे करें उपयोग? आधे प्याज के छोटे छोटे टुकड़े कर लें। अब प्याज को पीसे हुए गुड़ में मिलाकर दिन में 2 से 3 बार खाएं। क्यों है लाभदायक? खांसी और जुकाम में सुधार करने के लिए गुड़ उपयोगी साबित हो सकता है। ये छाती में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद कर सकता है, जिससे खांसी और जुकाम की समस्या में राहत मिल सकती है। वहीं एक अन्य शोध में दिया गया है कि गुड़ में शक्कर के मुकाबले कम मात्रा में मिनरल सॉल्ट होते हैं, जो सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी के साथ ही अपच व कब्ज आदि स्वास्थ्य समस्याओं से राहत दिला सकते हैं। ऐसे में गुड़ को खांसी की दवा कहा जा सकता है। हमें सपोर्ट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आप हमारे आने वाली वीडियोस को जल्द से जल्द देख पाएंगे। लाइक, कमेंट, शेयर करके अपनी प्रतिक्रिया भी देना ना भूलें।